हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है हरदीप सिंह। मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज का नोटिफिकेशन पंजाब विधान सभा वालों जारी होया जी। वैन्यू ऑफ टाइपिंग टेस्ट पोस्टां ने जी कंप्यूटर ਆਪਰੇਟਰ, डाटा एंट्री ਆਪਰੇਟਰ ਅਤੇ ਕਲਰਕ ਦੀਆਂ ਪੋਸਟਾਂ ਵਾਸਤੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ ਟਾਈਪਿੰਗ ਟੈਸਟ 27 ਮਈ 2019 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 10 ਜੂਨ 2019 ਤੱਕ ਲਏ ਜਾਣਗੇ। ਵੈन्यू ਦਾ ਸਥਾਨ ਇਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਹੈ जी। दोस्तों, एड्रैस है जी जिथे थोड़ा टाइपिंग टैसट होना जी, पंजाब विधान सभा सैक्टरेट विधान भवन सैक्टर 1 चंडीगढ़ में थोड़ा टाइपिंग टैसट होगा जी। मेरा वीडियो चंगा लग्या लाइक करियो, ज़्यादा फ्रेंड नाल शेयर करियो। वीडियो देखने थोड़ा बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे एक नवी भर्ती नोटिफिकेशन।